सो दोस्तों, जो पाइन कोन मैंने आपको भी पिछली वीडियो में दिखाया था, वो इस ट्री में लगते हैं, जिन्हें हम यहाँ पे चीलगट्टू बोलते हैं। अलग अलग हिमाचल में से अलग अलग नामों से बुलाते हैं, पर हमारे यहाँ उसे चीलगट्टू बोलते हैं। और वो इन पेड़ों में लगते हैं। सारी और देखोगे मेरे तो यहाँ पे आपको यही ट्री दिखेगा। इसके फ़ायदे ये है, इससे हम आग भी जला सकते हैं। मैं आपको बताया था पाइन कोन यहाँ लगते हैं, चीलगट्टू ये देखो लगे भी हैं। तो ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो के लिए मुझे लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलना। एंड ऑल्सो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल। मिलते हैं आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।